हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं जायका इन देसी स्टाइल। हमारे यहाँ बहुत पहले से ही अगर किसी को सर्दी या खांसी हो गई है तो उसको एक काढ़ा यानी कि चाय बना के दिया जाता है। और फ्रेंड्स, यकीन मानिए उस चाय को 3 से 4 बार पीने पर सर्दी और खांसी से राहत मिल जाती है। ये नुस्खा मेरी दादी के ज़माने से ही अपनाया जा रहा है। मेरे गाँव में ये ठंडक वाली चाय के नाम से फेमस है। अगर आपके गले में खराश है तो उसके लिए तो ये रामबाण है। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। हमें पता है आप वीडियो देख तो लेते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ यार ऐसा ना करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। ठंडक आ चुकी है, चाय तो लगभग हर कोई डेली पीता ही है, तो आज मैंने सोचा क्यों ना आज आप लोगों को एक ऐसी चाय के बारे में बताऊं जो बहुत ही टेस्टी होती है, साथ साथ आपको सर्दी खांसी और ठंडक से भी बचाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पानी 250 ml, थोड़ा सा अदरक लेके इस तरह से खलबट्टे में उसको बारीक कूट लेंगे। काली मिर्च 10 से 15 पीस, लौंग 5 से 6 पीस, इलायची 3 पीस, तुलसी की पत्ती मैं 8-10 पत्ती डाल रहा हूँ, आप चाहें तो इससे ज़्यादा डाल सकते हैं। तेजपत्ता 1 पीस, चाय पत्ती 1 चम्मच, और फिर मैं ऐड कर रहा हूँ 3 चम्मच चीनी। 3 चम्मच चीनी में एकदम लेवल में मिठास रहता है, ज़्यादा ना मीठा रहता है ना ज़्यादा फीका रहेगा। अगर आपको थोड़ा सा फीका रखना है तो उस हिसाब से आप चीनी कम कर सकते हैं। आधा चम्मच नमक। अब इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद एक बार इसमें उबाल लगा लेता हूँ। चाय में अब एक उबाल आ गया है। एक उबाल आने के बाद 1 इंच के करीब में दालचीनी ऐड कर दूंगा। दालचीनी के बाद करीब 2 छोटे छोटे टुकड़े जायफल के डाल रहा हूँ इसमें। जायफल काफ़ी गर्म होता है, इसकी तासीर जो होती है वो बहुत गर्म होती है, तो ये आपको सर्दी से और ठंड से बचाता है। सारी चीज़ें ऐड हो चुकी हैं। अब इतने टाइम तक पकाएं कि पानी सूख के 100 से 120 ml ही बचे। चाय मेरी बनकर पूरी तरीके से तैयार है। इस तरीके से आप भी चाय अपने घर पर बनाइए और सर्दी खांसी दूर भगाइए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में।